बंदर राजा और उसकी शरारतें। बहुत समय पहले की बात है, एक घने जंगल में बंदरों का एक झुंड रहता था। इस झुंड का राजा था एक बड़ा ही शरारती बंदर, जिसका नाम था छोटू। छोटू राजा इतना शरारती था कि वह जंगल के दूसरे जानवरों को हमेशा परेशान करता रहता था। कभी किसी हिरन की पूंछ खींच देता, कभी किसी खरगोश का गाजर चुरा लेता और कभी किसी पक्षी का घोंसला हिला देता। जंगल के सारे जानवर उससे परेशान थे। इसी जंगल में एक प्यारी सी बंदरी भी रहती थी, जिसका नाम था चंपा। चंपा बहुत समझदार और अच्छी थी, लेकिन छोटू राजा को चंपा से बहुत प्यार था। वह हमेशा चंपा को हंसाने की कोशिश करता, लेकिन उसकी शरारतों की वजह से चंपा कभी कभी उससे नाराज भी हो जाती थी। एक दिन छोटू राजा अपनी आदत के अनुसार एक बड़े से पेड़ पर उल्टा लटककर नीचे से गुजर रहे हाथियों के ऊपर से पत्ते फेंक रहा था। हाथी गुस्से से चिंघाड़ रहे थे, लेकिन छोटू को बहुत मजा आ रहा था। तभी चंपा वहां आ गई। छोटू राजा, यह क्या कर रहे हो? चंपा ने नाराज होकर कहा। तुम हमेशा सबको परेशान क्यों करते हो? यह अच्छी बात नहीं है। छोटू राजा ने सोचा कि चंपा नाराज हो गई है, तो उसने तुरंत एक और शरारत सूझी। वह बोला, अरे चंपा, मैं तो बस इनसे खेल रहा था। चलो, मैं तुम्हें एक मजेदार खेल दिखाता हूँ। छोटू राजा चंपा को एक तालाब के पास ले गया। तालाब में ढेर सारी मछलियां थीं। छोटू ने एक लंबी टहनी उठाई और तालाब में पानी उछालने लगा, जिससे मछलियां डरकर इधर उधर भागने लगीं। देखो चंपा, मछलियां कैसे भाग रही हैं। छोटू राजा हंसते हुए बोला। लेकिन चंपा अभी भी खुश नहीं थी। उसने कहा, छोटू, मछलियां डर रही हैं, उन्हें भी दर्द होता है, जैसे हमें होता है। तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। छोटू राजा ने पहली बार सोचा कि वह जो कर रहा है वह गलत है। उसने देखा कि चंपा की आंखें थोड़ी नम थीं। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। माफ करना चंपा, छोटू ने कहा, मुझे पता नहीं था कि वे डर रही होंगी। मैं अब से किसी को परेशान नहीं करूंगा। चंपा मुस्कुराई। मुझे पता है तुम अच्छे हो, बस थोड़े शरारती हो। उस दिन से छोटू राजा ने अपनी शरारतें कम कर दी। जब उसे किसी को छेड़ना होता तो वह पहले चंपा से पूछता, क्या मैं ये कर लूं? इससे कोई परेशान तो नहीं होगा? चंपा उसे सही रास्ता दिखाती। धीरे धीरे जंगल के दूसरे जानवर भी छोटू राजा को पसंद करने लगे, क्योंकि वह अब उन्हें परेशान नहीं करता था, बल्कि कभी कभी उनकी मदद भी करता था। और छोटू राजा भी खुश था।